पार्ट चौदा शब्द भंडार वोक्याब्यूलेरी विलूम आंटनेम्स एक तूसरे के विपरीत अर्थ बताने वाले शब्दों को विलूम शब्द कहते हैं जैसे रात दिन नीचे कुछ विलूम शब्द लिखे हैं इनही ध्यान से पढ़ो शब्द अनुकूल विलूम प्रतिकूल अमरित विश आशा निराशा आय व्याय उन्नती अफनती उच्चित अनुचित उदै अस्त कोमल कठोर गरीब अमीर उपकार अपकार चेतन जल उग्र सोम्य हर्ष विशाद सरल कठिन निंदा स्तुति सफल असफल निरर्थक सार्थक दुख सुख बुरा भला सच जूट अस्त उदै आदर अनादर आदान प्रदान आदि अन्त उत्थान पतन उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण अनुत्तीर्ण यश अप्यश तीव्र मंद उतार चणाव स्वाधीन पराधीन साकार निराकार सेवक स्वामी अन्दिकार प्रकाश सच्चन दुर्चन हिंसा अहिंसा मूग वाचाल पाप पुन्य विरोध समर्थन अनिवार्य वैकल्पिक जीवन मरण नर नारी उर्वर उसर राग द्वेश जै पराजै पठित अपठित साक्षर निरक्षर घ्रेणा प्रेम कृतअग्य कृतअग्न निर्बल सबल दूशित स्वाच्छ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द अपनी बात को कम शब्दों में स्पष्ट रूप से कहने के लिए अनेक शब्दों की स्थान पर एक शब्द का प्रेयोग किया जाता है इससे भाशा स्पष्ट एवं प्रभावशाली बनती है नीचे इनके कुछ उप्योगी उदारण दिये जा रहे हैं इन्हें थ्यान से पढ़ो वाक्यांश अनेक शब्द सब कुछ जानने वाला एक शब्द सर्वख्य कम जानने वाला अलपंग्य जो किय गए उपकार को मानता है कृतंग्य किय गए उपकार को ना मानने वाला कृतक्न देखने योग्य दर्शनी है पढ़ने योग्य पठनी है बड़ा भाई अग्रच छोटा भाई अनुच जीवन भर के लिए आजीवन सदा बना रहने वाला शाश्वत मार्क दिखाने वाला पठ प्रदर्शक बहुत तेजी से चलने वाला दृत कामी निरीक्षन करने वाला निरीक्ष चानने की इच्छा रखने वाला जिग्यासू जो छिपाने योग्य हो गोपनी है जिस पर उपकार किया गया हो उपक्रित अनुकरण करने योग्य अनुकरणी है पढने योग्य पठनी है जिसका दमन न हो सके अदम्य जिसकी कहराई का पता न चल सके अथाह जो बात पहले कभी न होई हो अभूत पूर्व कानून के विरुत अवैध जिसे पहले न पढ़ा हो आपठित कटू बोलने वाला कटू भाशी मीठा बोलने वाला मृदू भाशी कम बोलने वाला मित भाशी व्याकरण जानने वाला वैयाकरण आखों के सामने होने वाला प्रत्यक्ष जिसका अंत न हो अनंत कठिनाई से प्राप्थ होने वाला दुरलब सरलता से मिलने वाला सुलब जिसके मन में दया हो दयालू जिसके मन में दया न हो निर्दय जिसके माता पिता न हो अनाथ जिसकी चार भुचाए है चतुर्भुच जानने की इच्छा जिक्यासा जो नश्ठ होने वाला हो नश्वर याचना करने वाला या चक जंगल की आग दावनल जिसके आरपाट दीखा जा सके पारदर्शक